हज़रत अम्मा आयशा फरमाती हैं कि एक दिन नबी पाक घर तशरीफ़ लाए और मैंने देखा कि आज नबी पाक बहुत ज़्यादा खुश हैं। तो नबी पाक बहुत जल्दी में कोई चीज़ उठाकर जाने लगे तो हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने रास्ता रोक लिया और कहा कि मैंने आज आपको जाने नहीं देना। तो आपने फरमाया कि आयशा मेरा कोई इंतज़ार कर रहा है। तो अम्मा आयशा फरमाती हैं कि आप मेरी बात सुने बगैर नहीं जाएंगे। तो हुजूर ने फरमाया अच्छा बताओ क्या बात है। तो हज़रत आयशा ने फरमाया मेरे वालिद हज़रत अबू बकर ने कहा कि आयशा जिस दिन हुजूर को खुश देखो उस दिन उनसे दुआ करवाना। तो नबी ने हाथ उठाए और कहा कि अल्लाह आयशा और अबू बकर को इज्जत वाली जिंदगी अता फरमा, इनका हिसाब क़यामत वाले दिन आसान फरमाना। ए अल्लाह इनको बगैर हिसाब किताब जन्नत अता फरमाना। हजूर ने जब दुआ की तो फरमाया कि आयशा अब खुश हो। कहा हाँ अब मैं बहुत खुश हूँ। तो हुजूर जाने लगे तो लौट आए और फरमाया